नमस्कार, मैं डॉक्टर अंशु तोमर आपसे पिछले कुछ सालों से जुड़ी हुई हूँ और मुझे बहुत ही सुखद अनुभव होता है कि मैं किसी की मदद कर पा रही हूँ। मेरे पास कमेंट्स आ रहे हैं और मैं कोशिश करती हूँ कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का रिप्लाई दूँ और उनकी समस्या का समाधान कर सकूँ। खांसी एक मेन प्रॉब्लम है जो कभी भी किसी को भी हो जाती है। खांसी तक तो ठीक है, लेकिन अगर खांसी के साथ आपको हिचकियाँ आ रही हैं तो वो एक बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन हो जाती है। अब घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको खांसी के साथ हिचकियाँ हैं तो सेंगुइनेरिया 200 आपकी मदद कर सकती है, आपके लिए हेल्पफुल साबित हो सकती है। सेंगुइनेरिया 200 में से आपको 2-2 बूंदें सुबह और शाम हल्के गर्म पानी में लें तो आपको आराम मिलेगा। धन्यवाद।